हेलो दोस्तों, आज हम बात करेंगे टोरेक्स कफ सिरप के बारे में, जो कि टोर्क कंपनी द्वारा बनाया जाता है। ये 100 ml की बोतल आती है, जो कि जुकाम और खांसी जैसी दिक्कतों को ठीक करने के लिए यूज़ में लिया जाता है। ये सिरप, जिसके अंदर डिफेनहाइड्रामाइन हाइड्रोक्लोराइड, टर्पिन हाइड्रेट, अमोनियम क्लोराइड और सोडियम सिट्रेट होता है, जो कि हर तरह की खांसी को ठीक करने में काम आता है। ये सिरप छाती में जमे बलगम को पतला करता है, जिससे कि खांसी के दौरान बलगम बाहर निकल जाता है और छाती क्लियर हो जाती है। साथ ही साथ में ये सूखी धसके वाली खांसी को भी ठीक करने में काम आता है। बीड़ी और सिगरेट पीने के कारण होने वाली खांसी को भी ठीक करने में ये सिरप काम आता है। यह सिरप गले की एलर्जी को ख़त्म करने और बंद नाक को खोलने के लिए भी उपयोग में लाया जाता है, मगर इसको बिना डॉक्टर की सलाह के ना लें।